यह है मेरा पेट जिसका नाम है डोलर और ये इंतहाई एक अच्छा पेट है क्योंकि ये फुल ट्रेन है, वॉशरूम ट्रेन है और गर्मी गर्मी भी करता हूँ। और इस टाइम इसको हमने नहला के धूप में बांधा। आप इसका कोट चेक कर सकते हैं, फुल भालू कोट नज़र आ रहा है आपको। और किसी ने भी अगर लेना हो तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर रब्ता करें। इसकी जो उम्र है 2 से 2.5 साल उम्र है, नॉन कैटेगरी है और इसका पासपोर्ट बना हुआ है। वैक्सीनेशन इसकी दोनों हुई हुई है। अब नेक्स्ट ईयर जो है इसकी वैक्सीनेशन होगी और घर का इसको खाना खिलाते हैं, ठीक है। डॉग फूड पे इसको नहीं लगाया, घर के खाने पे ही इसकी हर चीज़ हुई है। इसकी एक दफ़ा डिवॉर्मिंग भी हो चुकी है।